मेरा पूरा नाम अनीता देवी है। मैं हुशियारपुर ज़िले की रहने वाली हूँ। मैं जब रात को सोती थी तो मुझे बहुत खर्राटे आते थे, तो जो भी मेरे नज़दीक सोता था वो सो नहीं पाता था और मेरा साह रुक जाता था। मेरा नाम हर्ष है और मैं करनाल से बिलोंग करता हूँ। मुझे स्लीप एपीनिया की प्रॉब्लम थी, जिसे मैं सो नहीं पाता था, खर्राटे भी आते थे और मेनली तो सफोकेशन की दिक्कत होती थी। मुझे ज़्यादा तक नींद आती थी और मैं कहीं काम पे जाता था या फिर मैं स्टूडेंट हूँ, मैं कॉलेज लाइफ में भी मुझे काफ़ी दिक्कतें हो रही थी, काफ़ी स्लीपी सा मैं महसूस करता था। नाम सुभाष गिरी, उम्र 52 साल। डॉक्टर लवलेश के पास आया हूँ, यहाँ पे इलाज कराया, इलाज सही हुआ है। डिस्ट्रिक्ट मुरादाबाद से आया हूँ। हेलो, मेरा नाम पंकज कपूर है। मैं 27 साल का हूँ और सेक्टर 44 चंडीगढ़ में रहता हूँ। मुझे काफ़ी टाइम से ब्रीथिंग प्रॉब्लम थी, मेरे एक नोस्ट्रिल से मुझे अच्छे से सांस नहीं आता था। सो इससे पहले मैंने मैक्स हॉस्पिटल मोहाली में भी अपना कई बार टेस्ट करवाए। वहाँ पर भी जो डॉक्टर थे मुझे उतना वहाँ पर रिज़ल्ट नहीं मिला, वो दवाइयाँ वगैरह दे रहे थे बट मुझे इतना ख़ास असर नहीं पड़ा। तो किसी ने मुझे रिकमेंड करा था हीलिंग हॉस्पिटल के लिए। मेरी वाइफ की डिलीवरी भी यहीं पर हुई थी, तो मैंने यहाँ पर डॉक्टर लवकेश मित्तल को अपना प्रॉब्लम दिखाया। और एक जगह मैंने पहले जलंधर दिखाया, उन्होंने कहा कि वेट कम करो, उससे भी मुझे फ़र्क नहीं पड़ा। फिर मेरे बेटे ने चंडीगढ़ हीलिंग हॉस्पिटल में डॉक्टर लवकेश मित्तल की ऐड देखी। फिर मैं असी इत्थे चंडीगढ़ आए हीलिंग हॉस्पिटल। वहाँ उन्होंने मुझे चेकअप किया। उन्होंने कहा कि ये इमरजेंसी केस है, इसलिए ऑपरेशन करना पड़ेगा। उसके बाद मेरे किसी रिलेटिव ने मुझे डॉक्टर लवकेश मित्तल जी के बारे में बताया हीलिंग हॉस्पिटल चंडीगढ़ में। तो जब मैं उनसे मिला, उन्होंने काफ़ी अच्छे से मुझे ट्रीट किया और उन्होंने मेरे प्रॉब्लम को समझा। उसके बाद उन्होंने मुझे मेरे प्रॉब्लम को समझने के बाद मुझे कुछ टाइम दिया। उसके बाद उन्होंने मेरी सर्जरी की। मैं 6 महीने बाद अब आया हूँ उनसे कंसल्ट करने और अब मैं बिल्कुल ठीक हूँ। काफ़ी अच्छा उन्होंने मेरा ट्रीटमेंट रहा। उनका बिहेवियर भी बहुत अच्छा है और वो काफ़ी अच्छे हैं और उनका एक्सपर्टीज़ काफ़ी अच्छी उनकी। तो मेरी सर्जरी के बाद अभी 1 हफ़्ता हुआ है और काफ़ी अच्छा आराम मुझे मिला है। सो मेरे एक नोस्ट्रिल से सांस नहीं आती थी, अभी वो ओपन हो गया है। और असी 1 जुलाई ਨੂੰ ਇੱਥੇ आ के एडमिट होए और मेरा ऑपरेशन किया उन्होंने। इस करके मैं हुण बिल्कुल अच्छा फील करती पई हाँ। खराटे लैन की आदत नूं नॉर्मल विच नहीं लेना चाहिए, क्योंकि ये अगे तो अगे बड़ी बीमारी बन सकती है। इस करके मैं सारिਆਂ ਨੂੰ कहती हाँ कि एक बार डॉक्टर साहब ਨੂੰ मिल के ते अपना चेकअप जरूर कराओ। मुझे यहाँ पे अच्छा लगा था, सफाई सुथराई और ऑपरेशन मुझे पता नहीं चला। अभी तक महसूस नहीं हुआ कि जो कि ऑपरेशन हुआ है, बढ़िया हुआ है और कोई भी अब दिक्कत नहीं है, बढ़िया हुआ है और इलाज बढ़िया चल रहा है। हाईली रिकमेंड करूँगा डॉक्टर लवकेश मित्तल को। ही इज़ अ वेरी नाइस डॉक्टर और आपको वहाँ पर कंसल्ट करना चाहिए। थैंक यू। आज मैं 2 हफ्ते बाद दोबारा चेकअप के लिए आई हूँ और मुझे अच्छा फील हो रहा है। इस करके अगर किसी नूं भी खराटे लैन दी आदत है तो वो आके लवकेश मित्तल नूं डॉक्टर साहब नूं मिल सकते हैं। अब कुछ थोड़े बहुत टेस्ट है, उसके बाद वैसे मैं बिल्कुल अब ठीक हो चुका हूँ। अगर किसी को भी मान लीजिए स्लीप एपीनिया की दिक्कत है, खराटों की दिक्कत है या फिर कोई इंसान अच्छे से सांस नहीं ले पाता, सोते वक्त सफोकेशन होती है, तो मैं आपको कंसल्ट करूँगा कि आप एक बार डॉक्टर लवकेश मित्तल जी को ज़रूर दिखाएं हीलिंग हॉस्पिटल चंडीगढ़।